Good evening. Ayodhya today witnessed some spectacular scenes. There was a grand Deepotsav, which saw everything from 3 lakh diyas being lit on the banks of the river Saryu, which is now in the Guinness Book of World Records for the single largest attempt at lighting diyas. There was a mega sound and laser light show, holograms, you name it. The stage was set for some kind of a dramatic, big announcement on the Ram Mandir. But the UP Chief Minister, Yogi Adityanath, changed that narrative altogether. There was no big announcement either on the Ram Mandir or on the Ram Murti. Remember, over the last few days, we were hearing chatter about how there was plans to raise a 150-meter-tall Ram statue in Ayodhya on the banks of the Saryu. Neither of these two contentious topics was there any announcement by the UP Chief Minister. Instead, there was a big Diwali bonanza for Ayodhya Vasis, Ram ke naam. Faizabad district, which houses Ayodhya, has now been renamed, and the UP Chief Minister announced this in a public rally in Ayodhya this afternoon. It will now be called Sri Ayodhya. It will no longer be called Faizabad, which used to be the old capital of the Awadh kingdom. There will be a new medical college that will be started in Ayodhya. It will be named after Sri Ram's father, King Dashrath. There will be another airport that will be named, and this will again be named after Lord Ram. So a slew of development initiatives. Mum is the word when it comes to both Mandir and Murti. Let's just play out what Yogi Adityanath said in that public rally. The decision to change the name of the district, the decision to start a new medical college and a new airport, all inspired by Bhagwan Sri Ram. Let's listen into what Yogi Adityanath said, and then we'll go straight across to Pranshu Mishra, who'll be joining us live. आज से इस जनपद का नाम भी अब अयोध्या के नाम से जनपद जाना जाएगा। अयोध्या हमारी आन मान और शान की प्रतीक है। उत्तर प्रदेश में पूरे देश के अंदर हर व्यक्ति देख रहा है, जान रहा है अयोध्या क्या चाहता है। और अयोध्या के इस भावनाओं को इस साथ जुड़ने के लिए हम लोग आए हैं, आपको आश्वस्त करने के लिए आए हैं। अयोध्या के साथ कोई अन्याय नहीं कर सकता, दुनिया की कोई ताकत नहीं कर सकती है। यहाँ पर एक नया मेडिकल कॉलेज बन रहा है और नया मेडिकल कॉलेज का निर्माण हम लोगों के द्वारा जो यहाँ पर किया जा रहा है, और मैं चाहूंगा कि इस मेडिकल कॉलेज का नाम भी यहाँ पर बने तो वह यहाँ की उस परंपरा के साथ राजर्षि दशरथ के नाम पर इस मेडिकल कॉलेज का नाम हो जाए। और यहाँ पर हम एयरपोर्ट का भी निर्माण कार्य कर रहे हैं। एयरपोर्ट का नाम मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के ही नाम पर रखेंगे। All right, before we open this up to our guests panel, let me go across to Pranshu Mishra, our correspondent, who's joining us live, and he's been reporting from Ayodhya all day today. So what was expected was some kind of big dramatic announcement either on Mandir or on Murti, which were the two big contentious issues going into this big day, Choti Diwali, on the eve of Diwali. Yogi Adityanath there, Pranshu, did not refer to either Mandir or to Murti. He said three concrete things. One, the name of the district has been changed. One, a medical college. And third, an airport. Are people of Ayodhya satisfied with this? How are they welcoming the announcements made by the UP Chief Minister today? Well, Zakka, of course, in fact, what we are now picking up from the sources in the BJP is that this was a last-minute decision to announce to change the name of Faizabad to Ayodhya, and thereby try to divert the attention from the demands of the Ram Mandir or the Ram statue. People of Faizabad are now assembling in large numbers to witness the Ram Lila from various parts. Ye bataiye ki jo aaj Yogi ji ne bola, लोग मंदिर की उम्मीद कर रहे थे या मूर्ति के बारे में सोच रहे थे, लेकिन नाम बदलने का निर्णय आया, क्या रिएक्शन है आप लोग? बहुत अच्छा रिएक्शन है, बहुत अच्छा है। बहुत अच्छा जी जी। आप बताइए, नाम बदलने से चीजें हो जाएंगी या नाम बदलने से बहुत कुछ होगा? और योगी जी ने बहुत अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति का परिचय दिया इस बात से, लेकिन मंदिर पे तो बात आगे, मंदिर पर थोड़ा सा धीरे उन्होंने रखने के लिए कहा कि वो भी होगा, लेकिन थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा, थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा। आप बताइए कि नाम बदल गया
नाम बदलना ही पर्याप्त है। क्या आपको लग रहा है कि कुछ मिला अयोध्या के लोगों को आज मुख्यमंत्री के आने से? सर देखिए, नाम बदलने से तो बहुत कुछ होता है, सब कुछ नाम से ही होता है। हर किसी को हम नाम से ही पहचानते हैं और नाम बदलने से ही हमारे इस अयोध्या का बहुत बड़ा निर्माण होगा। अब नाम के ही कारण, जैसे नाम से शुरुआत हो गई है तो अब पूरा बॉडी भी बन जाएगा उसका। लेकिन लोग उम्मीद कर रहे थे कि मंदिर पे या मूर्ति के बारे में बात होगी। हाँ, मूर्ति के बारे में भी बात होगी और मंदिर के बारे में भी बात होगी। मंदिर तो बनना निश्चय है, इसको कोई नहीं रोक सकता है। जिस तरीके से अभी बता रहे थे दूसरे चैनल में कि त्रेता युग में और द्वापर युग की बात कर रहे थे, तो जिस प्रकार से त्रेता और द्वापर में हम यज्ञ हवन वगैरह करते थे, उसमें भी छोटे मोटे विघ्न आते थे, वही हमारा मंदिर बनने में ये जो विघ्न आ रहा है, ये छोटा मोटा विघ्न है, ये भी दूर हो जाएगा। मंदिर तो बनना निश्चय है। So Zakka, that's the sentiment. People more or less are pleased with what Yogi Adityanath has said and say that there are hurdles in the way of Ram temple, but those hurdles will also be removed. So in a way, people have welcomed what Yogi Adityanath has said today from the street. Pranshu, one more question. One of the things that he said in his speech today, the UP Chief Minister, was that why did no other Chief Minister come to Ayodhya? You know, Mayawati did not come, Akhilesh Yadav did not come. Was there this sort of image that was associated with Ayodhya, a tag that got associated with Ayodhya after the unfortunate events of 6th of December 1992, so much so that no chief minister wanted to go to Ayodhya, no chief minister wanted to touch Ayodhya with a barge pole. It had become a bit of a pariah place, if I can use that phrase. Has that changed today? Well, Zakka, I'll say we should not go by exactly by Adityanath has said. I have personally covered Akhilesh Yadav's rallies here in Ayodhya and Faizabad. And just to keep in mind that 2012, it was a Samajwadi Party MLA who has won the Ayodhya constituency. So to say that it's only the BJP which is writing the narrative for Ayodhya is not right. Yes, it's a political claim made by Yogi Adityanath. No denying the fact, the sort of attention which is being brought to Ayodhya is being done by Yogi Adityanath. But to outrightly say that previous chief ministers were shy of visiting Ayodhya and Faizabad, that will not be correct. Akhilesh Yadav, of course, has visited Ayodhya also, though they have kept a distance from the Ram Janmabhoomi going to the disputed site. But Ayodhya or Faizabad has not been out of bound for leaders like Akhilesh Yadav. Mayawati, of course, was never in habit of visiting districts. She was basically Lucknow-centered and Delhi-centered, and that habit she continued. So, her not visiting Ayodhya should not be that sort of a surprise. All right, Pranshu, thank you for joining us at the top of Faceoff, and of course, you're reporting through the day about all the events that happened there. So, mum was the word when it came to either Mandir or to Murti. But you heard from the people of Ayodhya, they are very happy with the name change. They believe that this is where things begin, that things start with a name change. Nirman to naam badli ke baad hota hai. Let's try and put that question to our panelists here in our studios. Sanjay Agarwal from the Samajwadi Party, GVR Shastri, political analyst, he's a Congress sympathizer, Sunit Chopra of the CPIM, Tuhin Sinha of the BJP will be joining us on the panel tonight, and Badri Narayan, a political analyst, also on the panel. Sanjay ji, ye bataiye, Yogi ji Ayodhya jate hain, mandir ke bare mein kuch nahi batate hain aur murti ke bare mein bhi kuch nahi batate hain. लेकिन उन्होंने नाम बदल दी, जो डिस्ट्रिक्ट का नाम था फैजाबाद उसको बदल दिया उन्होंने, और आपने सुना वहाँ के लोगों को, अभी प्रांशु के लाइव में आपने सुना भी कि लोग खुश हैं, लोग कह रहे हैं कि ठीक है, जो किया उन्होंने ठीक किया, निर्माण तो नाम बदली से ही शुरू होता है। आपका प्रतिक्रिया? देखिए, इस देश का दुर्भाग्य है, और भगवान श्री राम के लिए भी मैं कहना चाहूँगा कि भगवान श्री राम के साथ कितना बड़ा छलावा किया है भारतीय जनता पार्टी ने, कि भगवान श्री राम के नाम पर वहाँ पर उन्होंने सरकार बनाई उत्तर प्रदेश में, देश में और कई प्रदेशों में, और साथ में साथ ईवीएम भी चलाया। आप देख रहे हैं कि अगर मंदिर बनाने की इच्छा होती भारतीय जनता पार्टी की, तो क्या जिस तरीके से शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए एक्ट बना करके जब सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ भी जा करके और संसद में अपने पारित करके नया अमेंडमेंट करके कि कोई भी सवर्ण हो, बैकवर्ड हो और किसी प्रकार के, मुसलमानों में बहुत संख्या में सवर्ण है, कभी भी जेल भेज सकते हैं कोई भी झूठी कंप्लेन करके, तो देश के साथ कितना बड़ा गलत बर्ताव हो रहा है। एक बात बताइए, आपने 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 सुनिए सुनिए, एक सेकंड, बात पूरी कर लेंगे प्लीज। ओके ओके, और नाम बदलने की बात है, अरे नाम बदलने से, और अभी चुनाव नजदीक आ रहा है, आपने अयोध्या को अस्पताल दिया,
मैं कहता हूं बुंदेलखंड में चले जाइए, हजारों लाखों आदमी बीमारी के अभाव में मर रहा है, कहीं दिल्ली, कहीं नागपुर, कहीं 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 इंदौर धक्के खा रहा है। आज इस बुंदेलखंड के गरीब भाइयों पर के लिए, किसानों के लिए, वहां के इलाज के लिए भी कुछ सोचना चाहिए। बुंदेलखंड में एक सगुफा छोड़ दिया, ठीक है ठीक है। आप ये नहीं, आप ये बताइए, नहीं संजय जी एक सेकंड, आपने बात रखी। मेरा जो सवाल है, जो मैं दोहरा रहा हूं, जिन लोगों से प्रांशु ने अभी बात की, वो अयोध्या वासी हैं, उनमें से सब लोगों ने वेलकम किया, वो सब लोग कह रहे हैं कि जो उन्होंने किया ठीक किया। और जो सवाल उन्होंने पूछा भाषण में कि अखिलेश यादव क्यों नहीं गए अयोध्या, या मायावती क्यों नहीं गई अयोध्या, अयोध्या के साथ एक नेगेटिव प्रोपेगेंडा, एक नेगेटिव परसेप्शन बन गया था, जिसकी वजह से जो मुख्यमंत्री रह चुके हैं लोग, वो नहीं जाते थे अयोध्या। जो वो जो नेगेटिव परसेप्शन था अयोध्या के साथ, क्या वो खत्म हो गया आज? प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने मंदिर की, मस्जिद की, शमशान की, रमजान की तमाम बातें कर करके इस देश में विकास जो चल रहा था उसको ठप करके, नोटबंदी करके तमाम पूरा गुनाह कर दिया इस देश में। आज जो है जाना था तो प्रधानमंत्री क्या नहीं जा सकते हैं? मैं संजय अग्रवाल, मैं 2500 बार गया हूं वहां पे, और मैं कह रहा हूं समाजवादी पार्टी का नेता होकर के अगर अभी भी जरा भी शर्म है हिंदुओं के पक्ष में कुछ करने की, तो चुनाव का इंतजार क्यों करते हैं? एक मिनट के अंदर करिए, अमेंडमेंट पास करिए और राम मंदिर बना दीजिए। पूरे देश का हिंदू राम मंदिर बनाना चाहता है, लेकिन चुनाव जीतने के लिए, योगी आदित्यनाथ गोज टू अयोध्या, नॉट अ वर्ड ऑन मंदिर, नॉट अ वर्ड ऑन मूर्ति, ही सेज आई एम गोइंग टू चेंज द नेम। ये नेम चेंज से क्या होगा सर? यू चेंज मुगल सराय टू दीनदयाल उपाध्याय, You know, in the last several decades, an attempt was made by certain political groups to restrict our history to the last 700 years. I think in the last 2 years, with the Ayodhya event, we've managed to take it beyond that. The civilization is 5,000 years old, and you know, we have every right, and it is only the right to celebrate icons like Lord Ram, like Ganga, which are intrinsic to our civilization. Sir, but who was not celebrating? The more important thing, who was not celebrating? Vikas is what Ram Raj is all about. Who was not celebrating? If you look at Yogi Ji's speech, before you get carried away, who was not celebrating? For years, for centuries, we have been celebrating Deepavali as the homecoming of Lord Ram. Everybody, this entire country was celebrating it. It's not like we started celebrating Deepavali after BJP came to power. Who was not celebrating? And by changing name, you suddenly think that, you know, it gives it a new dimension. उस जगह पे अगर कोर्ट का विवाद है तो कहीं सरयू किनारे जमीन देती सरकार, और भगवान श्री राम का कम से कम याद में एक दूसरा मंदिर तो बना देती, उसमें तो कोई विरोध नहीं है, उसमें कोई विरोध है क्या? दूसरा मंदिर कौन मांग रहा है? कोई नहीं मांग रहा। जो अयोध्या वासी है वो कह रहे हैं कि मंदिर वही बनाएंगे और वही बनाना चाहिए, गरीबों को खाने के काम आ सकता है। नहीं तुहीन, वो रोटी वो चला दे। एक सेकंड, मैं विनती कर रहा हूँ, कृपया जब आपसे सवाल पूछा जाएगा आप आंसर दे दीजिए, उनको भी जवाब रखने का मौका दीजिए। तुहीन, आई एम आस्किंग यू वन मोर टाइम एंड देन आई हैव टू गो टू सुनील चोपड़ा, टू जीवीआर शास्त्री एंड टू बद्री नारायण। What has been achieved today? Please tell me. The point that I was...
The point that I was making was that, you know, in the last 70 years, a certain political groups were very apologetic about the cultural icons which we strongly identify with. That trend has changed in the last two years, especially with this Ayodhya celebration. And I don't think there is anything wrong with it. It will eventually lead to the development of the economy of that place. Okay. It will get tourists. GVR Shastri and Sunit Chopra come into the debate. GVR Shastri, Bali can celebrate Ramayana for a month. Why can't we? Ki for the last 70 years, and I think by that he means the Congress, you did nothing. You did nothing to popularize the legend of Ram. You did nothing to appropriate Ram. You did nothing to popularize him around the world. Yeah. That's his claim. That is what Tuin Sinha is saying. Ki Ram ke liye aapne kuch nahi kiya. I must tell you. No. Actually, this copyright and patent rights of the Ram and Hindutva, it has been taken out and they are always claiming this. But right now, what is the strategical scenario which is emerging in front of them? It is very unfortunate that, you know, the word it is coming, a strongest word it is coming from the parent organization called RSS and the honorable gentleman, Mr. Mohan Bhagwatji. So what I am trying to tell you that after Mohan Bhagwatji's call, there was a lot of reactions and a lot of momentum. Why so? The 4.5 years they have always said that there isn't a development path. And from development path, achanak is taraf se rokh badal lena. Aur ye keh dena Ram, kya pichli Diwali mein bhi Ram tent pe the? इस दिवाली में भी राम टेंट पे थी यही सच थी made a controversial announcement on either the Mandir or made a controversial announcement on a Murti, you would have come today on the program and you said, look, he's polarizing, he's dividing the Hindu vote. This is what BJP always does. Ye Ram ke naam pe vote mangte hain aur 4 saal ke liye unko bhool jate hain. Jab chunav nazdeek hai, dubara Ram ko le aate hain. What did he announce? He announced a hospital? He announced an airport. You must listen me. Kya ye vikas nahi hai? I welcome the Yogi Adityanath for this. There is no doubt and ambiguity. But you can do better than before that. Now there hai, durust hai, at least announce kiya. We welcome. That is a good thing for the good news for the new district called Ayodhya. There is no doubt about it. And we welcome Sunit Chopra, I'm asking you the same question. What did he announce? He announced a hospital. Sunit Chopra, he announced a hospital. Yogi Adityanath announced a hospital. He announced an airport. Nobody should have a quibble with this. This is development. This is Vikas. If on the contrary he went and said something controversial about the Mandir or about a Murti, then same Sunit Chopra, same GVR Shastri on today's program would have said, look, he's polarizing. Look, he's, you know, using the Hindu vote, Ram ke naam pe vote maang rahe. No, I will not say. Certainly I will not say. But that issue is, Jaka, why this all of a sudden? Fine. Sunit Chopra. Let me answer. In fact, you have to understand. He has done his polarization. He has said this place is going to be called Ayodhya district, as they did in Allahabad, saying it will be Prayag. So the point is, the polarization is there. But they have learnt from bitter experience that what they did in 92, something that even the Taliban followed them in Afghanistan in destroying the Bamiyan Buddhas. These people learnt from their bitter experience ke inhone na sirf ek archaeological building ko toda, us building mein pooja chal rahi thi aur Ram Lalla ko
छत से हटा के तंबू पे ले आए, और तीसरी चीज है अपने अंदर इन्होंने विवाद पैदा कर दिया। आज अडवाणी और मुरली मनोहर जोशी पे केस है, और ये कल्याण सिंह राजस्थान के गवर्नर हैं, बचे हुए हैं, अपनी पार्टी में दरार डाल दी। तो ये सीख गए हैं कि टुकड़े टुकड़े का खेल ना अयोध्या में चलेगा और न ही सबरीमला में चलेगा। नहीं नहीं नहीं, एक सेकंड, सुनील चोपड़ा, I don't know where you are drawing that conclusion from. I don't know where you are drawing that conclusion. It's the same people. I don't agree with that. How have you come to that conclusion? Because if that were the case, he would not have gone there in the first place. Sunil Chopra, please. Sunil Chopra, you are responsible for the Sabarimala. You can't get away with that. Let's leave Sabarimala aside. Gentlemen, humble request. Humble request. No, let's leave Sabarimala aside. I don't think the two issues are connected. But Sunil Chopra, please answer the question. If you are saying that they have learned that the politics of Ayodhya is no longer working, why did Yogi Adityanath go there? Can I answer? He's made some very ridiculous charges. Mr. Nair stated it. Yes, I'm coming. His mother went with him when he was a little boy. Sunil Chopra, leave Sabarimala aside. Answer the question that I asked you. If the politics of Ayodhya is not working, then he should not have gone there in the first place. He should not have renamed the district. He should not have announced development projects. This is precisely what he's been saying. He has renamed Allahabad. Chief ministers in the past, Akhilesh Yadav, Mayawati, treated Ayodhya like a pariah place. They didn't want to go there. Who said so? Yogi Adityanath today said it in his speech. Went there and won the seat. वो अगले महीने जाएंगे, तब क्या कहेंगे आप? जब जाएंगे तब क्या कहेंगे? ज़क्का, कैन आई कम इन? यस, तुहीन। अखिलेश गए हैं, तुहीन। In the last 4 years at the center, in the last 2 years in UP, we have shown that cultural nationalism and Vikas can coexist. This is something which not all parties are capable of. Yes, we are very proud of it. Our politics is about retaining cultural nationalism and about unleashing Vikas, and on both fronts we have been successful. When you say unleashing cultural nationalism, was there no culture in this country before 2014? It's not like suddenly this country discovered cultural nationalism after BJP got into power. The same UPA government goes to the Supreme Court to file an affidavit that Ram does not exist. That was the culture. We are unapologetic about the cultural icons we have, which have predated the 700 years of history which you have been taught in schools. We are proud of those cultural icons which go back 5,000 years of our civilization. जिससे देश का स्वदेशी मेक इन इंडिया का विकास हो सके, यह भाजपा कल्चर। जहां तक मुझे पता है आप कांग्रेस के समर्थक हैं, तो आप मुझे ये बता दीजिए 1989 में राजीव गांधी ने शिलान्यास कराया, उसके बाद 28 साल के बाद आज कांग्रेस ऑफिशियली क्यों अयोध्या विवाद पर बोलने से भी कतराती है? डू यू हैव अ स्टैंड? और डिबेट पे भी नहीं आते। फर्स्ट यू टेल मी, इफ यू हैव अ स्टैंड देन यू अक्यूज अस ऑफ थिंग्स। डिबेट पे भी नहीं आते कांग्रेस पार्टी। क्या ये पूछना गलत है? ये सवाल पूछना गलत है बद्री नारायण? बद्री नारायण, इज इट रॉन्ग टू आस्क? एक सेकेंड, लेट मी आस्क बद्री नारायण। राहुल गांधी हैज नेवर बीन टू अयोध्या, राइट? सोनिया गांधी हैज नेवर बीन टू अयोध्या, एंड देयर वाज अ पेक्युलर हिस्ट्री विद अयोध्या व्हिच इज प्रिसाइसली बिकॉज ऑफ दैट दे हैवंट गॉन देयर। बट नोबडी स्टॉप्ड विकास फ्रॉम गोइंग टू अयोध्या। Why did it have to take a Yogi Adityanath to reach there and announce a hospital after King Dashrath and an airport after Bhagwan Sri Ram?
Nobody stopped Akhilesh from doing this first thing. Nobody stopped Mayawati from doing this. I only want to listen to Badri Narayan for development purpose. But you know, going Ayodhya is not the indicator for doing development. You know, Pradhan Mantri is appealing to its cadres, its MPs, that you propagate our programs to the common people. But no one is talking about that. Everything has centered around Ram Janmabhoomi again. So development is now back to the curtain. And this again Ram Janmabhoomi thing emerged. But you know, it's a political capital for them, which they are using without investment. 1992, they have launched a big movement around that. Then it became successful political mobilization. But this time, they have raised this issue wrong time. Time is not right, because they should have raised this issue bit politically, if you see, a bit earlier. Because then they may have get some time to polarize, to make environment, political environment, Zakka, for coming together. Can I tell you one thing? This is the wrong time for them. And you know, this is a practice for creating Samagra Hindutva. And what Adityanath is doing, he is branding all the Hindi pilgrim centers and trying to appease or satisfy the Hindu garva or Hindu asmita. हिंदुओं को गुलाम बनाया जा रहा है इस देश के अंदर वहां कहां गया हिंदुत्व नॉट अ वेरी सुपरफिशियल काइंड्स ऑफ पॉलिटिक्स इट्स अ वेरी डीप पॉलिटिक्स वो हिंदुत्व नहीं है एक बार बताइए ये जनकपुर से अयोध्या जो बस रूट है आप भी अनाउंस कर सकते थे जब यूपीए की सरकार थी तब भी अनाउंस हो सकती थी नहीं अनाउंस किया तो है ना उन्होंने अमेंडमेंट करके मैं पूछ रहा हूं आपसे कि इस देश के एससी एसटी क्यों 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 ऐसा है क्यों ऐसा है कि क्यों ऐसा है कि नरेंद्र मोदी जब प्रधानमंत्री बने तभी हुआ ये तो हमारे कल्चर का एक भाग है जैसे तुहिन ने कहा कि 2014 तक कोई कल्चरल नेशनलिज्म नहीं था इस देश में मोदी जी जाते हैं नेपाल और जनकपुर में अनाउंस करते कि बस रूट होगा जो रामायण का रूट है इंडोनेशिया बाकी साउथ ईस्ट एशिया के जगह हैं श्रीलंका है ये जो कल्चरल रूट है बाकी सरकार भी कर सकती थी मैं कह रहा हूं इस देश के अंदर कल्चरल रूट तो ठीक है जो डेवलपमेंट का कोई भी काम करिए उसमें हर आदमी साथ है लेकिन आज की तारीख में ये राम मंदिर बनाना था जैसे मेरा तो प्रश्न आपसे है कि एससी एसटी एक्ट लगा करके जिस तरीके से देश को गुलाम बना दिया गया सवर्णों को गुलाम बना दिया गया इस देश के बैकवर्डों को गुलाम बना दिया गया इस देश में कि कोई भी आदमी कभी जेल बुक करा सकता है तो इसके लिए यहाँ कहां गया इस विषय का क्या क्या मतलब अरे मेरा भी विषय तो आप सुनिए बनाना था जो चर्चा विषय है उसके बारे में बात क्यों अमेंडमेंट नहीं करके राम मंदिर क्यों नहीं बना लिया इतने दिन में आप काहे का इंतजार कर रहे हो अमेंडमेंट अगर पार्लियामेंट में बिल लेके आएंगे तो समाजवादी पार्टी सपोर्ट करेगी उसको अरे आप बिल लेके आते तो कम से कम नहीं मैं पूछ रहा हूं आपसे अगर बिल लेके आते हैं तो समाजवादी पार्टी समर्थन देती उस बिल अरे पहले बिल तो लेके आते हैं आप जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद आप लोगों ने भी कहा कि हम ऑर्डिनेंस लेके आएंगे हम कानून लेके आएंगे कुछ नहीं हुआ हम देश की बात कर रहे कुछ नहीं हुआ देखिए ये जो अभी हम बात कर रहे हैं ना क्यों जनकपुर से लेकर के अयोध्या तक का नाम किसी और ने कल्चरल रूट को नहीं ढूंढा बिकॉज ये उनकी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी का से जुड़ी हुई बात थी And other political parties have no, but why should it be why no no why should it be linked to a political ideology one second there are more than a billion plus Hindus in this country right why should it be part of a political ideology it's a laughing thing why should it be connected to a political ideology why should it take a Narendra Modi to go to Janakpur and announce a bus route from Janakpur to Ayodhya why should it take a Yogi Adityanath to go to Ayodhya and say we'll start a hospital here, we'll start an airport here. Why is it seen as a political thing? People of India celebrate Diwali as part of their religious beliefs, as part of their cultural beliefs. Economic development of that place. Every act of the politician is political act. If they talk about history, you should understand that they are going to raise some politics around that. And if they talk about culture, the party agenda is Hindutva. And this is not innocent process. You should accept it. And then you should analyze. कितना बर्बाद हुआ है ये यही तेल हमारे गरीब जो है किसान
बुंदेलखंड के, हमीरपुर के, महोबा के, बांदा के, चित्रकूट के, उनको दो रोटी दे देते कम से कम, उनका मुआवजा माफ कर देते, उनकी उनकी फसलें बर्बाद हो रही हमीरपुर में, उनको कम से कम इस विषय का क्या ताल्लुक है मुझे अंदाजा नहीं है, लेकिन वी विल लीव दैट। मुझे रैप अप करना पड़ेगा बट आई थिंक द डाई हैज बीन कास्ट पॉलिटिकली स्पीकिंग इन पॉलिटिकल टर्म्स फॉर श्योर एज फार एज द बीजेपी इज कंसर्न फॉर दिस राउंड ऑफ असेंबली इलेक्शंस एंड मे आई डेयर से परहैप्स इवन फॉर द लोकसभा दैट राम एंड कल्चरल नेशनलिज्म एज तुहीन पुट इट इज गोइंग टू बी एन इंटेग्रल पार्ट ऑफ देयर इलेक्शन स्ट्रैटेजी एज वेल and they are going to do it unapologetically. But they won't question be able is, to show it as they want. Question is, Sunit Chopra, question is whether it will reap political rewards, whether it will help them electorally. No, you are not the janta of this country, sir. Let the janta of this country decide. Let the voters of India decide. We shall bow down to janta janardhan. In Sabarimala, they have shown them. Thank you very much. They are supporting. Thank you very much. They are supporting. Thank you very much to all our panelists. Thank you very much to all our panelists. The fact is, whether it is in Sabarimala or whether it is in Ram Mandir, whether this will work politically, whether using religion and playing the religious card politically will work or not, or whether Vikas or the lack of it will be the deciding factor, will ultimately, like I said, be decided by Janta Janardhan. It's not going to be decided by one political party. The recent killing of a T1 or a tigress, a six-year-old Avani in Maharashtra, has not just sparked anger amongst activists, it's also led to a war of words within the BJP. Union Minister for Women and Child Development, Menaka Gandhi, who's also an animal rights activist, has written to the Chief Minister of Maharashtra not once but twice demanding the sacking of the state forest minister. Menaka Gandhi has alleged that the forest minister failed to do his duty. The minister of forests in Maharashtra, Sudhir Mungantiwar, has hit back, demanding that Menaka is the one who should resign instead because she has failed to arrest malnutrition deaths of young children. But in this war of words, we are no closer to finding out if Avani's killing was justified and whether or not even an attempt was made by the forest department officials to try and tranquilize Avani before shooting her to kill, which is by law illegal in this country as per the Wildlife Protection Act. Menaka Gandhi ne chitti likhi hai Maharashtra Mukhyamantri ko ki aapko pad se hataya jaye kyunki aapne go ahead diya tha, permission diya tha Avani ko marne ke liye. Kya kehna chahenge aap? दो बातें मैं पहले बता देता हूं जी कि वो 134 करोड़ की इस देश की पॉपुलेशन है, उसमें से 27 लोग कैबिनेट मिनिस्टर है, उसमें से मनेका जी है जिनका सौभाग्य है कि कई वर्षों तक उन्हें मंत्री रहने का सौभाग्य भगवान ने दिया है। तो उन्हें शायद ये पता तो होना चाहिए कि किसी वन्य प्राणी को मारने का आदेश किसी वन मंत्री या वन सेक्रेटरी को देने का अधिकार हमारे देश का NTCA की गाइडलाइन नहीं देती है। NTCA के गाइडलाइन में किसी भी वन्य प्राणी को अगर मारना है, जब वो मैनेटर हो जाता है, जब वो लोगों की मौत का कारण होता है, तो NTCA कहती है कि हमारी गाइडलाइन के अनुसार एक समिति होती है, उसमें एक फॉरेस्ट का अधिकारी होते हैं, वहाँ पे वन्य प्राणी वार्डन होते हैं और वो अपने तथ्यों के सत्य के आधार पे पहले अपनी नहीं सुधीर जी लेकिन इसको अवनी को मारने की परमिशन किसने दी ना अल्टीमेटली जिम्मेदारी तो मंत्री के ऊपर ही रहेगा। मिनिस्टर को अधिकार नहीं है। नहीं भाई साहब, मिनिस्टर को अधिकार नहीं है। अगर NTCA के गाइडलाइन में एक चीज आप साफ कराइए, मतलब एक्सप्लेनेशन दीजिए। ये तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के बिल्कुल खिलाफ है कि टाइग्रेस को मारना या टाइगर को मारना वायलेशन है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के। आपको कह रहा हूं दो बार, भाई साहब आप पूरा समझ गए तो आपको ध्यान में आएगा। अगर ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के खिलाफ है तो सुप्रीम कोर्ट तक अपील गई। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के खिलाफ है तो क्या सुप्रीम कोर्ट के जज को वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट समझता नहीं? ऐसा हमारा कहना है। दूसरी बात,
बार बार ये क्यों कहा जा रहा है कि वन मंत्री ने आदेश दिया? इतनी समझ और सोच नहीं है हमारे देश के बड़े लोगों में? नहीं नहीं, वो मेनका जी खुद बोल रही है कि वन मंत्री ने परमिशन दिया, हम थोड़ी ना बोल रहे साहब। अरे वही मेनका जी खुद बोल रही है, मैं वही तो कह रहा हूँ कि मुझे ये आश्चर्य हो रहा है कि जिसको कई वर्षों तक इस देश के मंत्री पद में रहने का सौभाग्य मिला, वो बिना ज्ञान के आधार पे, बिना सत्य के आधार पे। लेकिन आप एक बात बताइए, क्या नैतिक जिम्मेदारी आपके ऊपर नहीं आएगी? आप तो वन मंत्री हैं, नैतिक जिम्मेदारी तो आपके ऊपर पड़ेगी। हम सालों से प्रोजेक्ट टाइगर चला रहे हैं, मनेका जी, क्योंकि टाइगर का पॉपुलेशन कम हो रहा है, उनको मेरी बात सुनिए ना, उनको सेव करने के लिए हम बरसों से चला रहे हैं प्रोजेक्ट टाइगर। ये उसके खिलाफ नहीं था ये जो एक्शन आपने लिया था? मैं मंत्री बनने के बाद टाइगर पॉपुलेशन बहुत हमने मेहनत से बढ़ाया है। टाइगर प्रोटेक्शन के लिए महाराष्ट्र ने इतना अच्छा काम किया कि उन गिने चुने राज्यों में है, ये ऐसा राज्य है जहां पे 29 जुलाई को टाइगर डे सिर्फ नहीं मनाते, पूरे राज्य के जनता को एकत्रित करते हैं। 54 लाख 5.4 मिलियन लोगों को ग्रीन आर्मी का मेंबर बनाने वाला 193 देशों का एकमात्र यह राज्य है। ठीक है, आपने काफी कुछ किया है, लेकिन ये बताइए, ये जो शूट टू किल ऑर्डर दिया गया था, ये आप समझाइए क्यों जो मिस्टर अली जो थे जिन्होंने मारा अवनी को, उनके खिलाफ और बाकी जो लोग थे वहां पे उनके खिलाफ क्यों वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के द्वारा क्यों उनके खिलाफ एक्शन नहीं लिया जाना चाहिए? ये तो बिल्कुल वायलेशन है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के। मैं बताता हूं, उन्होंने जो किया है क्राइम है, इलीगल है अपने देश में। नहीं नहीं, आपकी बात गलत है, आपकी बात एक क्राइम हो जाएगी। क्यों? आप जो गलत बातें कर रहे हैं ना, तो जिसने टाइग्रेस को मारा वो ठीक है, जो मैंने कहा वो गलत है, ऐसे कैसे हो सकता है साहब? देखो भाई साहब, उसने टाइग्रेस को मारा नहीं, ऐसा है उसने टाइग्रेस को मारा नहीं, 2 महीनों से 200 लोग उसे जेर बंद और पकड़ने की कोशिश कर रहे थे। आपको ये जानकारी है भाई साहब? 200 लोगों ने वहां पे उसको पकड़ने की, उसको जेर बंद करने की कोशिश की। वो कोशिश के बाद जब वो 4 दिन पहले नजर में आई और उसको ट्रैंकुलाइज किया गया, उसने गाड़ी पे जब हमला किया, तब जाके उस वन कर्मचारियों ने अपनी जान बचाने के लिए। सुधीर जी, मैं जो विश्व में होता है, मैं आपकी बात मान रहा हूं, लेकिन मुझे 30 सेकंड दे दीजिए। मेरे साथ गौरी मौलिकी हैं, एनिमल राइट्स एक्टिविस्ट हैं, पीपल फॉर एनिमल्स के ट्रस्टी हैं, उनसे भी एक बार पूछ लूंगा। डज मिस्टर सुधीर मुनगंतीवार's आंसर कन्विंस यू, गौरी? ही सेज द व्हीकल ऑफ फॉरेस्ट ऑफिशियल्स वाज अटैक्ड, इट वाज ओनली 4 days अगो दैट अवनी एक्चुअली बिकेम विजिबल, फॉर द पास्ट एंड आफ्टर शी बिकेम विजिबल दे ट्राइड टू ट्रैंकुलाइज हर टू नो अवेल, एंड दिस वाज अ लास्ट रिसॉर्ट, प्लीडिंग एंड रिक्वेस्टिंग हिम टू हैव नो ओके, वी अंडरस्टैंड दैट अ फ्यू पीपल डाइड, A few people died. 12 people Maharashtra died. Maharashtra government could not scientifically prove that this was the tigress that killed those few people. However, we understand that the tigress has to be removed from the situation. For the past 2 months, we have been requesting Mr. Mungantiwar and the CM to have the tigress tranquilized and relocated with the cubs. Particularly because there were 2 cubs involved in this situation. Yes. We requested him to, not just for animal welfare, but as a mark of respect for the national animal, have the tranquilization operation done properly. A team from Wildlife Institute of India went over there. A veterinarian from Karnataka, Dr. Prayag, went over there. They were offered no support by the forest department. Sudhir ji, bataiye, because the forest department had totally made up their mind. Do mahino se animal rights activists aapko likh rahe the, aapne kuch nahi kiya, aapke vibhag ne kuch nahi kiya, koi cooperation, koi madad di nahi gayi. Aisa hai, bataiye. भाई साहब, उनको जरा शांत रहने को बोलो ना, उनको शांत रहने को बोलो, बताइए बताइए, जवाब दीजिए, सवाल पूछा उन्होंने, जवाब दीजिए आप। ऐसा है कि ये लोग सही तो इस विषय को जिम्मेदार मुझे लगता है यही लोग है, जब उसको पकड़ने के आदेश दिए ये सुप्रीम कोर्ट तक गए और मौतें होते रही। 13 मौतें होने के बाद हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा, देखो ये बात सही है, सुप्रीम कोर्ट ने तो मारने के लिए नहीं कहा था। अरे नहीं सुनिए गौरी, आपने पढ़ा है कि आप मेरे को चाहे
देखो देखो, सुप्रीम कोर्ट ने कहा ट्रैंकुगाइज करने की कोशिश करो, और ट्रैंकुगाइज नहीं होता है तो मारने की भी अनुमति है। अब मैं वही बार बार कह रहा हूं कि दो महीनों से ट्रैंकुगाइज करने की पूरी ताकत के साथ कोशिश हुई। जिस समय उसने हमला किया तो मैं ये वन कर्मचारी को कह दूं, नहीं आपकी ताकत, गौरी मैडम की इच्छा है कि वो कुछ भी हो जाए वो मर जाए, कितने से एरिया में फंसा हुआ है उसको ट्रैंकुलाइज नहीं कर सके तो फिर इतने टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट का क्या मतलब है? इतना हम मेक इन इंडिया, डिजिटल इंडिया सब कुछ कर रहे हैं। खाली हाथ मंत्री महोदय, आप ये बताइए, सुप्रीम कोर्ट ने कैसे कह दिया कि टाइगर को आप मार सकते हो? वो तो ब्लेटेंट वायलेशन है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के खिलाफ। बताइए सुधीर जी। भाई साहब ये इनको कहिए कि एक तो ये पूरा कहे, बाद में मेरा जवाब सुने। नहीं नहीं, वो अभी बीच में नहीं बोलेंगे, आप बताइए, जवाब दीजिए उनका। हाँ, ऐसा है कि एक पहली बार कि सुप्रीम कोर्ट तक ये बात गई। अरे तो फिर आप मनेका गांधी को कहो, मैं, हम दोनों आमने सामने आते हैं, अगर सुप्रीम कोर्ट ने आदेश नहीं दिया है ऐसा तो मैं रिजाइन करता हूं, नहीं तो मनेका गांधी रिजाइन करे। या ऐसी बातें मत कहिए, हम भी स्वाभिमान से जीने वाले लोग हैं, जंगल के लोग हैं, कोई शहर में बैठ के पर्यावरण प्रेम बताने वाले लोग नहीं है। नहीं, सवाल ये है, सवाल ये है, नहीं सीधा सा सवाल है सुधीर जी, एक सेकंड, नो गौरी, वन सेकंड, आई एम आस्किंग यू अ क्वेश्चन प्लीज, गौरी वन सेकंड, वन सेकंड सुधीर जी, इसका जवाब दीजिए कि ट्रैंकुलाइज करने का कोई अटेम्प्ट किया गया था? क्या ट्रैंकुलाइज करने का कोई अटेम्प्ट किया गया था? कैन वी, कैन आई रिक्वेस्ट टू पुट गौरी, बिल्कुल सही बात, क्या कोई अटेम्प्ट किया गया? ऐसा है कि ट्रैंकुलाइज, बिल्कुल 100% ट्रैंकुलाइज करने का अटेम्प्ट किया गया था, मगर जब ट्रैंकुलाइज होता है तो वो कुछ सेकंडों में बेहोश नहीं होता है। वो मैन ईटर होने से उसने तुरंत हमला किया। अगर वन विभाग को ऐसे टाइगर मारने का शौक वन कर्मचारियों को रहता तो वो तो बाकी भी टाइगर मार सकता है। या 13 लोगों की मौत हुई है यहां पे, आदिवासी भाइयों की मौत हुई, किसानों की मौत हुई, पॉलिटिकल डिसीजन था। ये कोई पॉलिटिकल डिसीजन नहीं, अगर पॉलिटिकल डिसीजन होता तो सुप्रीम कोर्ट में ये सब वन्य प्राणी का प्रेम जो बताते हैं, ये जैसा कह रहे कि वन विभाग के कर्मचारियों को कोई प्रेम नहीं, वन विभाग के मंत्रियों को कोई प्रेम नहीं, वन विभाग पूरा का पूरा वन्य प्राणियों का दुश्मन है, ठीक है सुधीर जी, भावना जो जी, आप कह रहे हैं, एक सेकंड सुधीर जी, आप कह रहे हैं कि ट्रैंकुलाइज करने की अटेम्प्ट किया गया लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं रहा इसीलिए उसको मारा गया। मेरे पास वो वेटनरी डॉक्टर जो थे उनका एक ऑडियो क्लिप है, मैं आपको वो प्ले आउट करके सुनवाना चाहता हूं, आप सुनिए वो क्या कह रहे हैं वेटनरी डॉक्टर। ये नहीं किया क्या कुछ? जब हुआ डीएफओ को खबर नहीं दिया, कुछ नहीं किया सब इन लोग ने। अब नहीं नहीं खबर दिया वो, लेकिन वहाँ पे जो प्रोटोकॉल रहता है उसे चाहिए साथ में वगैरह, मिनिमम ऐसे कर रहा था जिधर चाहिए वगैरह, वो वायलेट किया है और कोई नहीं था वहाँ पे, आगे को भी नहीं था कोई नहीं था। तो ये लोग क्या है मंत्रालय से गिनते थे ये लोग, और साइटिंग हुआ इनको, दो तीन बार साइटिंग हुआ वहाँ पे वो नाले का, वो नाले का रात को जितने लोग खाने के लिए आते है ना, वो नाले के अंदर वो प्रेजेंस भी अच्छा है और कैटल वगैरह का भी वहाँ पे कैटल भी बैठते है ऐसे, तो ये वहाँ पे वो इधर नाले के नाला से वो कॉप करती है। ऐसे ये लोग नाला के ऊपर वो लाइट डीजल लेके बैठे हुए थे, जैसे आया लाइट ऑन किया और गोली मार दिया। इन लोग ट्रैंकुलर ट्रैंकुलर कुछ किया नहीं है ना? ना वो लोग आ जाएंगे वो पीएम रिपोर्ट में जो भी है। ठीक है, अभी बच्चे मिल जाने से वही बेटर है। सुधीर जी, ये वो वेटनरी सर्जन का आवाज है जिन्होंने फोन पे हमें बताया कि इन्होंने तो ट्रैंकुलाइज वैंकुलाइज करने का कोई अटेम्प्ट ही नहीं किया, सिर्फ मनमानी से गोली चला रहे थे। उनका शब्द है, मेरा नहीं, उनका शब्द है कि मनमानी से गोली चला रहे थे। आपका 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 भाई साहब, ये जिस व्यक्ति का आवाज है वो क्या वहां स्पॉट पे था ऐसा कह रहे हैं क्या आप? मेरे पास वहां के वन कर्मचारियों की ऑडियो और वीडियो क्लिप है। ये वो वेटनरी डॉक्टर हैं सुधीर जी, ये वो वेटनरी डॉक्टर हैं जिन्होंने अवनी का बॉडी का एग्जामिनेशन किया, उसके मारने के बाद
जिस डॉक्टर ने उसका एग्जामिनेशन किया उस डॉक्टर की आवाज है ये भाई साहब। ये एग्जामिनेशन करना अलग है, ये मैं जो कह रहा हूं वो वहां पे जो कर्मचारी थे जो टीम थी मैं उनकी बात कह रहा हूं। नहीं तो जो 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 डॉक्टर साहब कह रहे हैं वो गलत है, उनके रिपोर्ट है। जो डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि उन्होंने मनमानी से गोली चलाया वो गलत है, वो आप कह रहे हैं। डॉक्टर नहीं, मुझे एक बात बताइए, डॉक्टर साहब स्पॉट पे थे क्या? नंबर दो, नहीं, अवनी का बॉडी का एग्जामिनेशन इसी डॉक्टर ने किया था, क्या पता है? अवनी का बॉडी का एग्जामिनेशन इसी डॉक्टर ने किया था, रिपोर्ट में देना भाई साहब वो रिपोर्ट तो देना, क्योंकि हमारे पास उन कर्मचारियों की भी रिपोर्ट है। तो मुझे अगर वो कर्मचारी का रिपोर्ट जो है वो झूठ है ऐसा ये डॉक्टर कह रहा है तो दोनों की जांच होगी ना। अच्छा, मगर ऐसा कोई भी कह दे और उस पे एक वन मंत्री के नाते मैं वन विभाग के कर्मचारियों को ये तो, दोषी मानूं तो सुधीर जी तो आपके माने तो सर्जन का गलती था, वेटनरी डॉक्टर की गलती थी और कर्मचारियों की गलती थी, आपकी कुछ नैतिक जिम्मेदारी नहीं है। एक टाइग्रेस मारा गया जो बिल्कुल वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के खिलाफ है, इलीगल है हमारे देश में, और वो भी नेशनल एनिमल को मारा गया, लेकिन कोई जिम्मेदारी या वन विभाग का नहीं है और वन मंत्री का नहीं है। बिल्कुल नहीं, हर मंत्री की नैतिक जिम्मेदारी 100% होती है। जैसे कि देश में अगर कुपोषण से बच्चों की मौत होती है तो मेनका गांधी जी की भी जिम्मेदारी नैतिक नहीं है क्या? अगर वो बता दे कि ऐसी नैतिक जिम्मेदारी के आधार पे त्याग पत्र देना है तो मैं तो कहीं मना नहीं करता हूं। मनेका जी भी त्याग पत्र दे दे, मैं भी त्याग पत्र देने को तैयार हूं। ठीक है, तो आप त्याग पत्र देंगे जब मेनका जी भी त्याग पत्र देंगी तब आप देंगे, नहीं तो नहीं देंगे। नहीं, अगर वो कह रही मेनका गांधी जी कह रही ना कि नैतिक जिम्मेदारी है, जी जी जी, अगर मेनका जी नैतिकता की बात कर रहे हैं, वो नैतिकता उनमें जो है, कई कुपोषण से इस देश में बच्चे मर रहे हैं। Okay. स्वाधीनता के आंदोलन में हजारों शहीदों ने प्राणों की आहुति देने के बाद भी आज भी अगर बच्चे भूख से मरेंगे तो मेनका जी कहती है बात सही है नहीं, तो लेकिन मुझे लेकिन देश सुधीर जी, एक जमाना ऐसा भी था जब रेल एक्सीडेंट के बाद रेलवे मिनिस्टर ने इस्तीफा दिया है, तो मैं सिर्फ उतना कह के मैं धन्यवाद करना। अभी तेरह परिवार के सदस्यों की मौत हुई, सही है, तो सही है आपकी बात, किसी की जिम्मेदारी नहीं है। मैं मना नहीं कर रहा। आपने अगर तेरा आदिवासी भाइयों के परिवार की मौत होने के बाद, सही है आपकी बात, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ इतना ही कह रहा हूँ कि एक जमाना ऐसा भी था, इंसानों की हमारे ही देश में एक जमाना ऐसा भी था जब नैतिक जिम्मेदारी पर मंत्रियों ने इस्तीफा दिया है। ठीक है, कलयुग में इंसान की मौत सस्ती है और एक मैनिटर की मौत महंगी होगी। ठीक है, की मौत सस्ती होगी, आदिवासी भाइयों की मौत, कलयुग के खिलाफ तो मेरे पास की मौत आर्ग्यूमेंट ही नहीं है, छोड़ दीजिए, क्या थैंक यू। लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहूंगा आपको कि आप आए और हमारे सवाल का जवाब दिए आपने, बट आई विल लीव टू द जजमेंट ऑफ आवर व्यूअर्स। थैंक यू वेरी मच टू सुधीर मुनगंटीवार, टू गौरी मोलखी एंड टू शाइना एनसी फॉर ज्वाइनिंग अस ऑन दिस टॉकिंग पॉइंट।